नमस्कार प्यारे भाइयों बहनों, आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप किसी को भी खांसी हो रखी है, चाहे कितनी भी पुरानी हो, इसका एक छोटा सा इलाज और सस्ता टिकाऊ इलाज है। आप पंसारी की दुकान पर जाकर काली हरड़ या छोटी हरड़ जिसे कहते हैं वो ले आना। उस उसको एक पीस जीभ पर रखकर चबाते रहना। उसका जितना रस अंदर जाएगा उससे बहुत ही आराम मिलेगा। और इस काली हरड़ से और भी अन्य बीमारियों में आराम लाभदायक है, जैसे कि हेयर लॉस होना, स्किन एलर्जी और भी अदर कई बीमारियां हैं जिससे कि इससे आराम मिलेगा। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक शेयर ज़रूर करना, और नई वीडियो पाने के लिए चैनल का बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।